बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने सोलर पैनल्स को किस तरह महफूज रखना है यालाबारी से उसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी। तो कुछ दोस्तों के सवाल आ रहे थे, उनकी कन्फ्यूजन थी कि इनको बांधना किस तरह है, आपने किस तरह बांधा हुआ है, किस तरह ये सबसे ज़्यादा महफूज है और सस्ता भी है। और दूसरा ये भी कुछ दोस्तों का सवाल था कि अगर आपने इसको फ्लोर के ऊपर, छत के ऊपर रखा हुआ है सोलर प्लेटों को किस तरीके से बांधा हुआ है। तो आज वो मैं आपको दिखाऊँगा और सही तरीके से बताऊंगा कि किस तरह मैंने इनको बांधा हुआ है और किस तरह ये तूफ़ान से भी महफूज हैं। और बाकी तो अल्लाह बचाए, इस्लामाबाद में जो यालाबारी हुई है अल्लाह बचाए, बहुत शदीद नुकसान हुआ है इस्लामाबाद में। लेकिन हमारा ये है कि एहतियात करना हमारा हक़ है, एहतियात करनी चाहिए। उससे ये होता है कि अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी आफत आ भी जाती है और खुदा न खास्ता कोई नुकसान हो भी जाता है तो बंदा मुतमिन रहता है कि हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने इनको फ्लोर के ऊपर किस तरह सेट किया हुआ है। तो ये आप देखें कि यहाँ पे हमने पहले रावल बोल्ट जो होते हैं वो लगाए फ्लोर के ऊपर। रावल बोल्ट जो होते हैं उंगली जितने होते हैं, इतने ज़्यादा बड़े नहीं होते, तो वो कुछ हद तक महफूज रखते हैं इसको। लेकिन जब भी यालाबारी होती है या बारिश होती है, मोस्टली ये होता है कि हमारा तो देहात में है, बिल्कुल ओपन एरिया है, इधर दरख्त वगैरह हैं लेकिन ओपन है बिल्कुल। तो यहाँ पर जब भी आंधी आती है तो बहुत शदीद आती है, तो दरख्तों को उड़ा के ले जाती है। तो इसलिए हमने क्या किया है कि इनके ऊपर छोटी छोटी सीमेंट और बिजली की बुर्जियाँ बना दी हैं, ताकि 10-10 किलो की हैं, तकरीबन 1-1 फीट की। तो इससे ये होता है कि 10-10, 20-20 किलो की जब हर जो इसका पहिया है उसके ऊपर लगा दी हैं, तो उससे ये होता है कि इसका काफ़ी वज़न बढ़ जाता है और ये टिकी रहती हैं। तो इस तरह हमने इनको महफूज रखा हुआ है तूफ़ान वगैरह, आंधी वगैरह से बचने के लिए। दूसरा, यालाबारी का जो लोग कह रहे थे कि यालाबारी से किस तरह बचाएं, तो यालाबारी के लिए मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि हमने ये पतलें ली हुई हैं, काने वगैरह लिए हुए हैं, जो इसके ऊपर हम बिछा देते हैं। अच्छा, कुछ दोस्तों का ये भी था सवाल कि इसमें जो खिला है क्या इससे नुकसान नहीं होगा। अच्छा, आपकी बात तो कुछ हद तक ठीक है, लेकिन खिला जो है वो थोड़ा है, खिला इतना नहीं है ज़्यादा। खिला से छोटे दाने गुजर सकेंगे और छोटे दाने यालाबारी के अगर छोटे दाने हों तो उससे सोलर पैनल को कुछ नुकसान नहीं होता। हाँ, जब यालाबारी बहुत बड़ी आती है, जिस तरह इस्लामाबाद में यालाबारी हुई है, तूफ़ान आया है, तो उस तरह के बड़े दाने आएंगे तो फिर सोलर प्लेटें भी डैमेज होंगी। तो लेकिन छोटे अगर दाने आते हैं तो फिर महफूज रहती हैं। इनके ग्लासेस इतने ताकतवर होते हैं कि वो इतनी सलाहियत रखते हैं। अच्छा, ये बिल्कुल आसान है, ऐसे मैं रखता हूँ इसके ऊपर और इसके ऊपर बिछा देता हूँ। और ऊपर से बांधना, इसको अगर आपने इस तरह लगाना है तो ऊपर से इसको बांधना ज़रूर है। बांधने का ये है कि जब भी यालाबारी होती है तो उससे पहले आंधी तूफ़ान ज़रूर आता है। ये ना हो कि यालाबारी आने से पहले ही आपके जो प्रोटेक्शन है वो उड़ जाए। तो अच्छा, इसके रेट का भी कुछ लोग पूछ रहे थे कि किस तरह आपको मिले हैं। तो ये मुझे मिली हैं 800 की एक मिली है मुझे, जो ये लंबाई में है। ये मेरे ख्याल में 8 चौड़ाई है इसकी और लंबाई है 15 इसकी, 15 फीट। तो मैंने 3 ली हैं, मेरी थोड़ी सी बच भी गई है। तो ये इस तरह मैंने इनको महफूज रखा हुआ है। उम्मीद है अब आपको सारी बातें क्लियर हो गई होंगी कि किस तरह आपने इसको महफूज रखा हुआ है। इसको मैं ओढ़ लेता हूँ, जिस तरह मस्जिद की चढ़ैयाँ ओढ़ते हैं उस तरह ओढ़ लेते हैं और रख देते हैं। फ़ौरन जब भी कोई इस तरह का मंजर बनने लगता है तो इसके ऊपर बिछा देते हैं। तो ये बहुत ही आसान है। कुछ लोग ये होते हैं कि शीटें को ऊपर लगवा रहे होते हैं, शीटें के आगे यहाँ पे सरैया लगवा लेते हैं और ऊपर जाली लगवाते हैं नेट वाली। तो वो भी ठीक है, लेकिन उससे ये होता है कि ख़र्चा ज़्यादा हो जाएगा, आपका वेल्डिंग करवाना, सारा कुछ वो सिस्टम ज़्यादा ख़र्चा हो जाएगा। तो मेरे ख्याल में ये बिल्कुल परफेक्ट मेथड है। अगर आपके माइंड में भी कोई इस तरह का मेथड है, जुगाड़ आपने लगा रखा है महफूज रखने के लिए, तो बताइएगा ताकि हम अपने व्यूअर को इस तरह का तरीका बता सकें। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको बात क्लियर हो गई होगी। अगर कोई भी मसला है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं लेटेस्ट अपडेट के साथ। अपना और आसपास के लोगों का रखिएगा बहुत सा ख्याल। अख्तर हुसैन को रखिएगा दुआ में याद। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।